तो भाई मैंने तो सही दिया था आपको। क्या करो अब इसका? क्या करूँ? चालू दिया था मैंने, तो चालू दे दो आप मेरे को। तो चालू दिया था मैंने आपको। हाँ जो चालू दे दो आपको। क्यों? फिर आपसे नहीं होता तो मना कर देते कि मेरे से नहीं हो रहा, आप जैसा है वैसे ले जाओ। भाषण कर भाई बच्चे यार, सही दियो फ़ोन सही दे ना फ़ोन। सही नहीं हो रहा था तो मना कर देते आप। माता बड़ी गिरी से उठा ले जाऊंगी मैं। करूँगा क्या अब इसका मैं? तो फिर ध्यान नहीं था तो पहले मना कर देते भाई मेरे से नहीं होगा। तो अब इसका क्या करूँ? डिब्बा कर दिया आपने तो। मेरे को चालू दे दो, चालू ले जाऊँगा। चालू को ना कोई नहीं बुला लेगा, खाना डालना को बुला लेगा हटाना। क्या बोल दीजिए, मैं मना कर दीजिए, चालू देना मेरे को फ़ोन। भैया आप तो इसको चालू करके दे दो मेरे को, मैं यहाँ से आपको बिना कुछ कहे चला जाऊँगा। जैसी कंडीशन में था वैसी कंडीशन में ही दे दो। अरे यार सही, एक तो फ़ोन को ख़राब कर दिए।
गलती कर रहे हो और ऊपर से वो कर रहे हो अपना। मैं आपको कुछ नहीं बोलूँगा, आप तो मेरे को फ़ोन सही करके दे दो, चालू करके। मैं तो इतना बात जानता हूँ बस। अरे कौन अभी हो जा ले जा, कौन है खेदिन मना कर दियो एक बार बैठा तो हटा। नहीं होगा? हाँ कौन है? फाइनल है? हाँ सोच लो अभी तो। अरे सोच लियो, जा दादा को बुला ले जा।